الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين صدق الله العظيم. محترم حضرات, حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ کل یہاں تک ہوا تھا کہ بھائیوں نے آ کر حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جھوٹ بولا اور حضرت یوسف علیہ السلام کے کرتے میں ذبح شدہ بکری کا خون لگا کر اپنے جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے ابا کے سامنے پیش کیا کہ دیکھیے بھیڑیے نے اس کو کھا لیا ہے, یہ کپڑے کے اوپر داغ دھبے دیکھیے, خون لگا ہوا. بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ وہ لوگ ایک بھیڑیے کا کان پکڑ کر بھی لائے ساتھ میں. جنگل سے کسی طرح 10 بھائی ہیں, 10 بھائی مل کر ایک بھیڑیا پکڑنا کوئی مشکل نہیں ہے. تو روایت میں لکھا ہے, تفسیری روایت میں, کہ انہوں نے ایک بھیڑیے کو بھی پکڑ لیا اور پکڑ کر لا کر ابا کے سامنے پیش کر دیا کہ دیکھیے یہی ہے وہ کمبخت جس نے ہمارے بھائی کو کھایا. حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے کرتے کو دیکھتے ہی سمجھ لیا کہ کرتا کہیں سے پھٹا نہیں ہے, خون لگایا ہوا ہے اس کے اوپر, مطلب یہ ہے کہ یوسف کو بھیڑیے نے نہیں کھایا. ان کو تو پہلے ہی اطمینان ہو گیا تھا, لیکن پھر بھی حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے بھیڑیے سے پوچھا, اے بھیڑیے کیا تو نے میرے یوسف کو کھایا ہے؟ بھیڑیے سے پوچھا, جانور سے. اللہ تعالی نے بھیڑیے کو زبان دے دی. بھیڑیے نے جواب میں دیا کہ حضرت میں سچ بولتا ہوں کہ میں نے یوسف کو کھانا تو دور کی بات, میں جانتا بھی نہیں کہ یوسف کون ہے, میں نے دیکھا ہی نہیں. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا, اچھا تم یہاں ہمارے شہر میں کیوں آئے تھے؟ کنعان میں, ملک شام میں کنعان ایک جگہ ہے, وہاں وہ رہا کرتے تھے, ہمارے یہاں تم کیوں آئے؟ تو بھیڑیے نے کہا کہ حضرت میں اپنے رشتہ داروں سے ملنے آیا تھا. تو یہاں سے ایک مسئلہ آپ کو یہ بھی سمجھ میں آیا کہ جانوروں کے اندر بھی رشتہ داروں سے ملنے کا ان کا ایک کلچر ہے, ان کی ایک عادت ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں سے بھی ملنے جلنے آتے ہیں, وہ پہچانتے ہیں کہ یہ ہمارا ماموں ہے, یہ ہمارا فلاں ہے فلاں ہے. انسان اگر اپنے رشتہ داروں کو بھول جائے, وہ بھی رمضان جیسے موقع پر, اڑوس پڑوس میں تو سحری افطاری میں آئٹم تبدیل ہو رہا ہے, لیکن رشتہ دار کے گھر میں کچھ نہیں بھیجتے ہیں. ہمارا کوئی بھائی ہے, بیچاری غریب بہن ہے, یا اور کوئی رشتہ دار ہے, ماموں وغیرہ ہے, اس کے گھر میں کوئی سامان نہیں بھیجتے. عید کے موقع پر ایک چمچہ رسگلہ بھی لے جا کر نہیں دیتے, کیونکہ رشتہ داروں سے حسد ہے, جلن ہے. اڑوس پڑوس کامیاب ہو جائے کوئی بات نہیں, میرا بھیا کو سدھرنا, میرا فلاں رشتہ دار آگے نہیں بڑھنا, ایسی عادت ہے, اللہ حفاظت فرمائے.
बहरहाल उसके बाद क्या हुआ, एक काफिला वहां से गुजरा, मदियन से वो जा रहे थे मुल्के मिस्र में, मिस्र को वो जा रहे थे, रास्ता भूल गए, बल्कि अल्लाह ने रास्ता उनका भुला दिया और वो लोग उस कुएं के आसपास पहुंच गए। जब वहां पहुंचे तो सबको प्यास लगने लगी, अल्लाह ने प्यास डाल दिया उनके अंदर, प्यास लगने लगी। काफिले में से सबने मिलकर के एक आदमी को मुकरर किया, मालिक उसका नाम था, मालिक बिन जुअर, मुख्तलिफ नाम है उसके रिवायत में मुख्तलिफ अल्फाज के साथ। बहरहाल तो मालिक उसका नाम था, और कहा कि जाओ तुम जा करके तलाश करो आसपास में कहीं पानी है क्या। चुनाचे वो पानी की तलाश में निकले तो वो कुआं मिल गया। चुनाचे उसने रस्सी वगैरह लिया, डोल वगैरह बनाया, कुएं के अंदर वो डोल डाल दिया और रस्सी खींचने लगा। तो जब डोल को डाला गया, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा कि अल्लाह ताला ने मेरे पास कोई मदद भेजी है, चुनांचे वो उसके ऊपर लटक गए, रस्सी को पकड़ करके आप लटक गए कि अल्लाह ने मेरे लिए कोई मदद भेजी है, अब जान बचने का रास्ता अल्लाह ने निकाल दिया है। 3 दिन के बाद ये हुआ, 3 दिन तक तो उनका बड़ा भाई यहूदा या यहूदा, दोनों तरह नाम है, वो खाना लाकर दिया करते थे, आया जाया करते थे। अब 4th दिन ये वाकया पेश आया, जब मालिक ने रस्सी को खींचा और डोल ऊपर को आया तो वो क्या देखता है कि बड़ा ही हसीन और जमील खूबसूरत लड़का है। जब उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो बेसाख्ता उसने चीख करके कहा, या बुशरा हाजा गुलाम, अरे खुशी की बात सुनो, यहां तो कुएं के अंदर एक हसीन और जमील बच्चा निकल करके आया है, सबको चिल्ला करके उसने कहा। और वहां तो कोई था नहीं, क्योंकि काफिले वालों ने इसको तलाश करने के लिए भेजा था, तो उसने चीख करके जो कहा थोड़े ही आदमियों तक आवाज पहुंची तो वो लोग भाग भाग करके आए। देखा कि बड़ा ही हसीन और जमील बच्चा है, उसको अपने करीब किया, बोसा दिया, जो भी करना होगा। उसके बाद उन्होंने आपस में बैठकर एक प्लान बनाया, ये बच्चा बड़ा ही खूबसूरत है, इसको बेचेंगे तो बहुत पैसा मिलेगा, इसको बेचेंगे तो बहुत पैसा मिलेगा, चलो इसको छुपा करके रख लेते हैं, इसको छुपा करके रख लेते हैं, हमारा जो मुसाफिरीन का काफिला है उनको पता नहीं चलना चाहिए, छोटा सा बच्चा है ना, छुपा करके रख लेंगे। छुपा करके मतलब बोरिए के अंदर, थैले के अंदर बंद करके रखना नहीं, बहुत बड़ी जमात है, जा रही है, कोई पैदल आ रहा है, कोई ऊंट के ऊपर है, कोई घोड़े के ऊपर है, इतनी लंबी चौड़ी जमात के अंदर नजर नहीं आता कि किसके पास क्या है, किसी के जहन में होगा भी नहीं कि कौन कौन घर से क्या क्या सामान लेकर के आया था, बच्चे कितने बड़े कितने। बहरहाल उन्होंने इस तरीके से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को माले तिजारत समझ करके छुपा लिया कि ये एक्सपोर्ट करने का सामान है, इसको बेचेंगे तो मोटा पैसा मिलेगा। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को वो लेकर के आगे बढ़े तो कुआं रोने लग गया, वो जो कुआं था जिसके अंदर 3 दिन तक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम रहे, वहां से जब निकलकर बाहर आ गए तो कुएं की जो दीवारें थी वो सब चीख चीख करके रोने लग गई। उसकी आवाज तो किसी को समझ में नहीं आती है, लेकिन मुफस्सरीन ने लिखा है कि वो दीवारें रोने लगी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब कोई नेक बंदा मर जाता है, जब कोई नमाजी बंदा मर जाता है, नेक बंदा मर जाता है, तो वो जमीन रोती है जहां पर वो नमाज पढ़ा करता था, जिस जगह वो चला फिरा करता था,
वो जमीन रोती है, हाय वो नौजवान कहाँ चला गया जो मेरे पास बैठ करके कुरान पढ़ता था, मेरे ऊपर खड़े होकर के नमाज पढ़ता था, रो रो कर दुआएं मांगता था। अल्लाह ताला की नजर रहमत जब उसके ऊपर पड़ती तो मेरे ऊपर भी पड़ जाती थी। बहुत जमीन का वो हिस्सा रोता है। और आसमान में एक दरवाजा होता है, आसमान में दो दरवाजे होते हैं हर आदमी के लिए। आसमान में दो दरवाजे, एक ऊपर से नीचे आने वाली चीजों के लिए, एक नीचे से ऊपर जाने वाले आमाल के लिए, दो दरवाजे। तो नीचे से ऊपर को जाते हुए जो दरवाजा खुला करता था वो भी रोता है, हाय अफसोस वो आदमी कहाँ चला गया। रोजाना कभी उसकी नमाज आया करती थी मेरे रास्ते से, कभी उसका रोजा आता था, कभी उसकी तिलावत कुरान आया करती थी, कभी जिक्र आता था, कभी हज है, कभी जकात है, कभी सदका खैरात है, मुख्तलिफ किस्म के आमाल मेरे अंदर से गुजर कर अल्लाह के पास जाते थे। तो आसमान का वो दरवाजा भी उसके लिए रोता है। बहरहाल कुएं की दीवारें रोने लग गई। थोड़ी देर के बाद वो भाई आया, बड़ा भाई, खाना ले को पार्सल, भाई को खाना पहुंचाने के लिए आया। आकर के खाना अंदर डाला, रस्सी वगैरह में लटका करके, लेने वाला ही नहीं है। पूरा झांक करके देखा इधर उधर, अंदर तो यूसुफ है नहीं। अरे कहां चला गया यूसुफ, 3 दिन तो यही था। फौरन भाग के घर गया और पूरी गैंग को बुला के लाया, 9 लड़के सबको पकड़ करके लाया कि यूसुफ नजर नहीं आ रहा, कहां चला गया मालूम नहीं, अगर ये वापस घर आ जाएगा तो फिर हमारी खैरियत नहीं। अब्बा जान से सारी बात ये बता देगा कि हम लोगों ने प्लान बना करके इसको कत्ल करना चाहा और हमने इसको लास्ट में मशवरे से तय करके कुएं में डाल दिया, हमारी खैरियत नहीं होगी, पकड़ो यूसुफ को, तलाश करते हैं। सब तलाश में निकले, जंगल में बहुत तलाश किया, आगे पीछे इधर उधर देखा तो दूर से उनको एक मुसाफिरीन की जमात जाती हुई नजर आई। कहीं ऊंट के निशान है, घोड़े के निशान है जमीन के ऊपर, उससे उन लोगों ने पहचान लिया कि यहाँ पर कुछ लोग गए हैं, तो रास्ता पकड़ करके पहुंच गए, जाकर के यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख लिया। अब इनको क्या कहा जाए, तो फिर एक प्लान बना करके उनसे जाकर के कहा कि देखो ये जो तुम्हारे पास बच्चा है ना, ये बच्चा हमारा नौकर है, गुलाम है। भाई के बारे में क्या बोल रहे हैं, ये कौन है, हमारा गुलाम है, हमारे घर में काम करने वाला है, ये भाग करके आ गया है, ये भाग करके हमसे छूट करके आ गया है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी आंखों ही आंखों में डरा करके कह दिया, हमें जो बोलते ही वो बोलना, वो बच्चा है। डर गया यूसुफ अलैहिस्सलाम, डर गए, लिहाजा उन्होंने पूछा अरे भाई तुम कौन हो, तो उसने कहा ये लोग सच बोल रहे हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ हाँ मैं वही हूं जो ये बोल रहे हैं, इकरार कर लिया। फिर इन लोगों ने चाहा कि ये जो मुसाफिरीन की जमात है ये बच्चे को लेकर के जा रही है, ऐसा करते हैं इनको जाने देते हैं, कुछ पैसा ले लेते हैं, वैसे ही फ्री में अगर जाने देंगे तो ये शक करेंगे कि अगर गुलाम है, इन्होंने खरीद कर अपने घर में काम पे रखा हुआ है और भाग करके आ गया, मिल भी गया, फ्री में छोड़ रहे हैं तो शक हो सकता है। इसलिए भाइयों ने क्या किया, लाओ लाओ कुछ पैसे दे दो और लेके जाओ, कुछ पैसे दे दो और लेके जाओ इस बच्चे को। तो उन्होंने 40 दिरहम से कुछ कम, किसी ने 20 दिरहम कहा, किसी ने 12 कहा, बहरहाल 20 दिरहम उनको दे करके बच्चे को वो ले गए। भाइयों ने, 10 भाई थे ना, तुझे दो रुपए, सबने 2-2 दिरहम करके तकसीम कर लिए और काफिले के साथ थोड़ी दूर चलते हुए गए ताकि जल्दी इनको यहां से भगाओ, ये बच्चा हमसे दूर चला जाए। असल में उनका मकसद क्या है,
हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से यूसुफ को दूर करना है। जब यूसुफ दूर चला जाएगा तो याकूब अलैहिस्सलाम हमारी ही तरफ ज्यादा तवज्जो फरमाएंगे, यूसुफ की तरफ तवज्जो करने का मौका ही नहीं रहेगा। चुनांचे वो आगे उनको बढ़ाते रहे, थोड़ी दूर तक गए और साथ में ये भी कह दिया, देखो इसको बांध करके ले जाओ, ये भाग कर फिर तुमसे चला जाएगा, तुम्हारा नुकसान हो जाएगा। असल में इनके नुकसान का खतरा है। अगर उन लोगों ने छोड़ दिया और यूसुफ अलैहिस्सलाम पीछे मुड़ करके घर आ गए तो फिर इनकी खैरियत नहीं। बहरहाल उन लोगों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अच्छी तरीके से पकड़ करके बांध लिया और आगे मिस्र चले गए। जब मिस्र पहुंचे और बाजार है वहां पर, रुपये की रेल पेल है, सोना चांदी हीरे जवाहरात वगैरह, तो उन लोगों ने मशवरा किया, ऐसा करते हैं यहां पर सेल लगाते हैं, बोली लगवाते हैं, नीलाम जिसको बोलते हैं। चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक जगह बिठाया और कहा, देखो कौन है इस बच्चे को खरीदने वाला। अब मिस्र के जितने भी मालदार लोग थे वो हजरत यूसुफ को देखते और कहते, वाह कितना हसीन और जमील बच्चा है, ऐसा बच्चा हमने जिंदगी में देखा ही नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मेराज में तशरीफ ले गए तो आपने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा था, मुलाकात हुई थी, तो आपने आकर के सहाबा से बताया कि मैंने मेराज की रात में यूसुफ को देखा है, वो ऐसा जमील पैगंबर है कि अल्लाह ने दुनिया में जितना भी हुस्न जमाल दिया है, जितनी भी खूबसूरती दुनिया के अंदर दी है, आधी खूबसूरती यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिल गई, बाकी जो आधी खूबसूरती है वो सारी दुनिया के अंदर तकसीम हो गई है। और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो वालिदा हैं, उनको भी बहुत बड़ा हिस्सा हुस्न जमाल का मिला हुआ था। और उनकी जो वालिदा हैं, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की दादी सारा कहा जाता है उनका नाम, उनको भी जो है बहुत ज्यादा खूबसूरती मिली हुई थी। बहरहाल तो सबने कीमत लगाना शुरू कर दिया, किसी ने कुछ लगाया, किसी ने कुछ लगाया, उनकी कीमत लगते लगते यहां तक मामला पहुंच गया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वजन के बराबर सोना, उनके वजन के बराबर मुश्क, उनके वजन के बराबर रेशम, ये सब दिया जाएगा, इतना इतनी कीमत लग गई। अब खरीदने के लिए वहां पर कोई मौजूद नहीं था, इतनी महंगी कीमत दे करके कौन खरीदेगा। चुनांचे मिस्र का जो बादशाह था उसका एक वजीर था, खजांची, जिसके पास खजाने का सारा मामला रहता है वो था। वो वहां पर आया, उसने देखा कि यहाँ पर सेल लगी हुई है, बच्चा बड़ा ही खूबसूरत है, चुनांचे उसने सारा पैसा दे करके यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीद लिया और अपने घर ले गया। घर ले जा करके अपनी बीवी से कहा, असा अयनफअना औ नत्तखिज़हु वलदा, देखो ये बच्चा बड़ा ही खूबसूरत है, इसके चेहरे से मुझे बहुत सारी चीजें समझ में आ रही हैं, इस बच्चे को घर में अच्छी तरीके से रखना, इसकी इज्जत करना, इसका इकराम करना, मुमकिन है कि आइंदा चल करके इससे हमें बहुत बड़ा फायदा होने वाला है, अगर कोई फायदा भी नहीं होगा तो हम इसको अपना बेटा ही बना लेंगे, कम से कम इसको अच्छी तरीके से अपने घर में रखी रहो, बीवी से कह दिया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि दुनिया में तीन आदमी सबसे ज्यादा अकलमंद गुजरे हैं, दुनिया के अंदर तीन आदमी सबसे ज्यादा अकलमंद गुजरे हैं। नंबर एक कौन है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाला, जिसका नाम कितफीर कहा जाता है और अजीज भी, वो सबसे बड़ा अकलमंद है, क्योंकि उसने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदा और घर में ताकीद के साथ कहा कि ये बच्चा आगे चलकर
बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाएगा। बचपन की शक्ल सूरत को देख करके समझ जाना, इसको कियाफा शनासी कहते हैं। अरब लोग तो इतने माहिर होते हैं, अब तो पता नहीं कैसे हैं, पहले के ऐसे माहिर थे, इंसान के जिस्म के आजा को देख करके बता दिया करते थे ये हमारे गांव का है या नहीं है। अंगूठा देख करके बता देते थे, अंगूठा सिर्फ देख करके बताया करते थे ये हमारे गांव का है या नहीं, ये हमारे खानदान का है या फला खानदान का है, अंगूठा देख करके समझ जाया करते थे। बहुत ज्यादा फहमो फरासत वाले उलमा इकराम ने लिखा है, एक काजी साहब थे, काजी इयास इब्ने मुआविया, बहुत जहीन। उनके पास एक आदमी केस लेकर के आया। क्या केस लेकर के आया? कि फला आदमी ने मेरे से पैसा लिया हुआ है, अब मैं पूछने जाता हूं कि मेरा पैसा वापस करो, टाइम आ गया है कर्ज अदा करने का, तो वो कहता है कि मैंने उसको पैसा ही नहीं दिया, मैंने उसको पैसा ही नहीं दिया। तो काजी साहब ने कहा उसको बुला करके लाओ। बुला कर लाए उसको, उसको पहले बिठा लिया अपने बराबर में और इस आदमी से कहा क्या मामला है दोबारा बताओ। उसने बताया कि जो आपके बराबर में बैठा हुआ है इसने हमसे पैसा लिया है लेकिन देने से मना कर रहा है। तो काजी साहब ने पूछा अच्छा बताओ तुमने इसको कहां पर पैसा दिया है? तो उसने कहा हमारे गांव के किनारे एक झाड़ है, दरख्त है, वहां पर मैंने इसको पैसा दिया था। तो काजी साहब ने कहा जाओ उस झाड़ के पास जाओ, मुमकिन है कि तूने इसको पैसा ना दिया हो बल्कि झाड़ के नीचे दफन करके रखा हो और तुम भूल गए हो, मुमकिन है ऐसा, जाओ जा करके झाड़ के नीचे खोद करके देखो। वो चला गया झाड़ के पास, ये यहां पर बैठा हुआ है। और काजी साहब फिर दूसरे लोगों से बात करने लगे, तुम्हारा क्या केस है, तुम्हारा क्या केस है, तुम्हारा क्या केस है, सबसे बात करते रहे करते रहे। जब थोड़ी देर हो गई तो अचानक इससे पूछा झाड़ के पास चला गया होगा वो? तो इसने कहा नहीं अभी नहीं गया होगा, और थोड़ा वक्त लग सकता है। तो फौरन काजी साहब ने उसको पकड़ लिया, तुझे कैसे पता कि वो झाड़ के पास अभी नहीं पहुंचा होगा? तूने अगर झाड़ के पास उससे पैसा नहीं लिया है तो फिर तुझे कैसे मालूम कि वो झाड़ के पास अभी नहीं गया होगा? तो इससे पता चला कि तू ही पैसा लिया हुआ है और देने से मना कर रहा। तो बड़े ही जहीन हुआ करते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि तीन आदमी दुनिया में सबसे ज्यादा अकलमंद गुजरे हैं। नंबर एक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाला, नंबर दो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में शुआइब अलैहिस्सलाम की लड़की ने जो कहा कि ये नौजवान है, ताकतवर है, इनको आप अपने यहां खिदमत में रख लीजिए, आपको ये बहुत फायदा पहुंचाने वाले बनेंगे। तो वो लड़की सबसे ज्यादा समझदार है। और तीसरी शख्सियत कौन है? हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु, क्योंकि उन्होंने अपने बाद में हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु जैसे बड़े ही फहम व फिरासत वाले को खलीफा मुकर्रर किया है। बहरहाल तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस तरीके से उन्होंने बेच दिया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के जो वजीर थे, बादशाह के खजाने के वजीर थे, उसके घर में रहने लग गए। उसके बाद क्या होता है इंशाल्लाह वो कल आएगी बात। अल्लाह पाक हम सबको कही गई सुनी गई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।